ये नासा द्वारा कैप्चर्ड डेटा है जो बताता है कि सिर्फ 40 सालों में नॉर्थ पोल की बर्फ कितनी तेजी से पिघल रही है। इस पिघलती बर्फ को रोकने के लिए एक डच स्टार्टअप है आर्कटिक रिफ्लेक्शंस, जिसके साइंटिस्ट मार्स मिशन से भी बड़ा मेगा प्रोजेक्ट लॉन्च करने वाले हैं। इसमें 15.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर एरिया, जिसमें भारत जैसे 5 देश समा सकते हैं, इतने बड़े एरिया को रिफ्रेश करने जा रही है, और वे भी आने वाले सिर्फ 6 सालों में। एक साइंटिफिक डेटा के रिसर्च के अनुसार 2030 तक सारी आर्कटिक सी आइस पिघल जाएगा, इसलिए यह डेडलाइन आने वाले सिर्फ 6 वर्षों के लिए रखा गया है।